एंटरटेनमेंट वर्ल्ड में आपका स्वागत है। जंगल में थी एक खास बात। आज थी मूवी ना ईद की रात। सब जानवर आए उमंग से, बैठे पत्तों और तानों के संग से। हाथी लाया स्क्रीन बड़ी, बंदर लाया पॉपकॉर्न छड़ी। लोमड़ी ने लाइटें सजाई और हिरनी ने सीटें जमाई। सिनेमा चला शेर की उड़ान, सब बोले क्या शानदार प्लान। धीरे धीरे सब खो गए दृश्य में, बस एक भालू गया नींद की खिचड़ी में। पहले तो बस आंखें मींची, फिर थोड़ी गर्दन उसने खींची और तभी आई पहली गड़गड़ाहट, फड़फड़ाहट। फिल्म में आया एक तेज सीन, लेकिन भालू की आवाज आई मीन डॉल्बी क्या, ये तो सुपर साउंड। पूरे जंगल में हुआ राउंड राउंड। खिड़की बोली अब ये क्या करे, बंदर बोला इसको जरा हिलाए जरा परे। तो तेने फेंका एक पॉपकॉर्न का दाना, भालू बोले हूँ क्या हुआ खाना। अब मूवी में और मस्ती आई, भालू की खरातों पर हंसी छाई। और जंगल में वो रात थी खास, जहाँ मूवी से भी मजेदार था भालू का साउंड ब्लास्ट। सिनेमा चला शेर की उड़ान, सब बोले क्या शानदार प्लान। धीरे धीरे सब खो गए दृश्य में, बस एक भालू गया नींद की खिचड़ी में। पहले तो बस आंखें मींची, फिर थोड़ी गर्दन उसने खींची और तभी आई पहली गड़गड़ाहट, फड़फड़ाहट। फिल्म में आया एक तेज सीन, लेकिन भालू की आवाज आई मीन डॉल्बी क्या, ये तो सुपर साउंड। पूरे जंगल में हुआ राउंड राउंड। खिड़की बोली अब ये क्या करे, बंदर बोला इसको जरा हिलाए जरा परे। तो तेने फेंका एक पॉपकॉर्न का दाना, भालू बोले हूँ क्या हुआ खाना।